हेलो वीवर्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन इंडिया में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही फेमस सिरप जिसका नाम एम्ब्रोडिलेस है। आज हम बात करेंगे इसके यूज़ यानी किस किस चीज़ में काम आता है, कंपोजिशन क्या है, डोजेस क्या है, साइड इफ़ेक्ट क्या है और प्लस वार्निंग्स क्या क्या हैं। वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। इस तरह की मेडिसिन की जानकारी के लिए हमारे चैनल मेडिसिन इंडिया को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसके यूज़ क्या हैं। ये कफ में काम आता है, म्यूकस जो नोज़ में और प्लस विंड पाइप में है उसको पतला करता है, रनी नोज़ है या छींक आ रहा है या आँख से पानी गिर रहा है उसके लिए इस्तेमाल होता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि इसका कंपोजिशन क्या क्या है। इसमें लिवोसल्बुटामॉल और एम्ब्रोक्सिल है। यह सिरप आपको 30 रुपये में मार्केट में मिल जाएगा। इसको अरिस्टो ब्रांड जो है मैन्युफैक्चर करता है। अब इसके बाद बात करते हैं कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है। सबसे पहले जानेंगे कि अगर कोई 5 साल से 15 साल के बीच में है उसको 10 ml सुबह दोपहर शाम पिलाना है। अगर कोई 15 साल से ऊपर है तो उसको 15 ml सुबह दोपहर शाम पिलाना है। इसके पिलाने के बाद 30 मिनट तक यानी कि आधा घंटा तक पानी नहीं पिलाना है ताकि गले में जो सिरप है वो वहीं रहकर अच्छे से काम करे। अब इसके बाद जानते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हैं। इससे नोज़िया हो सकता है, उल्टी हो सकता है, सिर दर्द कर सकता है, डाइजीनस हो सकता है, स्लीपनेस हो सकता है और हार्ट रेट भी इंक्रीज हो सकता है। आज के लिए इतना ही। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।